Hello friend, Namaste. This is Simana and you are welcome to the channel Dining Table with Simana. And friends, Friendship Day शुरू हो गया है, so Happy Friendship Day to all of you. And friends, आज मैं आपको बताऊंगी how to preserve curry leaves fresh for the long time. हमारे पास fresh curry leaves है, you can see here. Friends, curry leaves जो है हमारे इंडियन फूड में बहुत ही important ingredients है जो हमारे डेली खाने पे यूज होता है, स्पेशली इन करीज। हम इसे मार्केट से जब लाते हैं ये तो फ्रेश रहता है, पर ये 2-3 दिन में ही खराब होने लग जाता है। पर घबराइए मत, इसको हम लॉन्ग टाइम तक फ्रेश एंड ग्रीन रख सकते हैं। फ्रेंड्स, जरूरी नहीं कि सबके घर में रेफ्रिजरेटर होता है, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि विदाउट रेफ्रिजरेटर यानी विदाउट फ्रीज कैसे करी लीव्स को हम अच्छे से लंबे समय तक रखें। एटलीस्ट आई थिंक 1 मंथ तक आप आराम से इसे रखकर यूज कर सकते हैं, वो भी फ्रेश एंड ग्रीन। और फ्रेंड्स, ये जो टिप्स है शायद ही आपको कहीं और से मिले, तो चलिए फ्रेंड मैं बताती हूँ आपको बिना रेफ्रिजरेटर के हम करी पत्ते को लंबे समय तक फ्रेश एंड ग्रीन कैसे रखें। सबसे पहले हम सारे करी लीव्स को अच्छे से धो लेंगे। तो हमने सारे करी लीव्स को अच्छे से धो लिए हैं, परंतु इसमें जो पानी लगा हुआ है धोते वक्त इसको हमें बिल्कुल ड्राई करना है। ओके, इसको हम 15-20 मिनट ऐसे खुले में छोड़ के भी सुखा सकते हैं। अदरवाइज हम एक कॉटन का सूखा कपड़ा लेंगे और इसको हम इस तरह से इसका जो मॉइस्चर है हम सोख लेंगे अच्छे से। उल्टा कर देते हैं, इस तरफ भी पानी है इसके, तो चारों तरफ से हमें ओवरऑल सारे मॉइस्चर जो है हमें निकाल लेने यानी सुखा लेने। इसको हम एक प्लेट में एक पेपर के ऊपर रख लेते हैं ताकि पानी एब्जॉर्ब होने में आसानी होगी। इसको गीला बिल्कुल भी नहीं रहना है, ये जो मॉइस्चर है पूरी तरह से सूख जाना चाहिए। तो हल्के हल्के से दबा के कॉटन के कपड़े से इसको जो मॉइस्चर है पूरी तरह से निकाल लीजिए, सुखा लीजिए। लुक एट दिस फ्रेंड्स, सारे मॉइस्चर हमने एब्जॉर्ब कर लिए हैं सारे के सारे करी लीव्स से, बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है इसमें। सो फ्रेंड्स, सारे मॉइस्चर निकाल लेने के बाद अब हम इस करी लीव्स को सेपरेट करते हैं लाइक दिस। लुक एट दिस। ओके, जितने भी करी लीव्स हैं हम उसको ऐसे निकाल लेते हैं। इट्स टू इजी। ऑलराइट, इसी तरह से हमने सारे करी के लीव्स निकाल लिए हैं। लुक एट दिस, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। फ्रेंड्स, आफ्टर सेपरेटिंग ऑल दिस करी लीव्स मैं इसको 10-15 मिनट के लिए ऐसे ही खुले में रख देती हूँ ताकि इसमें मिस्टेकली अगर कुछ भी मॉइस्चर बचा हो वो भी सूख जाए अच्छे से। पर नोट दैट इसको सनलाइट यानी धूप से और गर्मी से बिल्कुल बचाना है, इसको धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है, ये खराब हो जाएगा। हम इस तरह का कोई कांच का जार ले सकते हैं और या फिर कोई प्लास्टिक का भी जार ले सकते हैं। फिलहाल हमारे पास बहुत सारे करी पत्ते हैं तो मुझे बड़ा जार चाहिए और हम लेंगे कुछ टिश्यू पेपर। आप टिश्यू पेपर की जगह आप न्यूज़पेपर या फिर और कोई पेपर भी यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ओके, अब इस जार में हम एक टिश्यू पेपर फिट कर लेंगे नीचे से अच्छे से। ये हमने अंदर से फिट कर लिया है। अब हम इसका ये पूरा राउंड साइज है उसको भी हम लपेट लेंगे अच्छे से लाइक दिस। इस तरह से हमने पेपर डाल लिया है। ओके, चारों तरफ से पेपर डाल लिया है। ओके, और एक पेपर लेंगे, एक साइड से भी हम इसको इस तरह से डालेंगे। चारों तरफ से हमने इस जार के इनसाइड को हमने रैप कर लिया है। अब हम इस जार के ढक्कन को लेंगे और इसके ऊपर ये पेपर रखेंगे, ठीक है। और इस पेपर को हम इसके साइज से हम फिट कर लेंगे। पहले इस ढक्कन के हिसाब से पेपर को हमने फिट कर लिया। देखिए बिल्कुल बैठ गया है, ये देखिए, लुक एट दिस, कितने अच्छे से पूरा लॉक्ड हो गया पेपर इधर। अब हम पेपर का जो एक्स्ट्रा साइज है हम बिल्कुल काट लेंगे। कागज इस जार के अंदर हम इसलिए यूज कर रहे हैं, जब हम इस जार को ढक्कन से बंद करके रखेंगे तो मॉइस्चर क्रिएट होता है ढक्कन के ऊपर और ये प्लास्टिक के जार के आसपास, तो मॉइस्चर क्रिएट होता है। तो इनकेस अगर मॉइस्चर क्रिएट हो जाए तो ये जो टिश्यू पेपर है उस मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से हम टिश्यू पेपर यूज कर रहे हैं ताकि हम करी पत्ते को लंबे समय तक यूज कर। वेल फ्रेंड, हमारा जार बिल्कुल तैयार है। वेल फ्रेंड, 10 मिनट्स हो गए हैं। हम श्योर कर लेते हैं कि हमारे करी लीफ में रत्ती भर भी मॉइस्चर ना हो। ओके, इट्स टोटली ओके नाउ। चलिए अब इसमें डालते हैं। ऑलराइट, सारे करी पत्ते हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, एक बात नोटिस कीजिए,
हम कड़ी पत्ते से इस जार को खचाखच बिल्कुल नहीं भरेंगे, बिल्कुल हल्के से डालना है, जिस तरह से मैं डाल रही हूँ। टिश्यू पेपर से रैप किया हुआ जो ढक्कन है, इससे हम इसको टाइटली बंद कर देंगे। अब हम इसे बिना रेफ्रिजरेटर यूज किए किचन में ही रख के यूज करेंगे डेली। बस आपको इसे नॉर्मल टेम्परेचर वाले जगह में रखना है। मैं बात फिर से बोल रही हूँ, धूप और गर्मी जगह से इसको बचाना है। तो चलिए मैं इसे किचन के इस हिस्से में रखना पसंद करूंगी और हम जब चाहें हम इससे कड़ी पत्ता निकाल के यूज कर सकते हैं और वापस ढक्कन अच्छे से टाइटली बंद करके हमें इसको वापस रख देना है। फ्रेंड्स, आई एम श्योर इसे हम 1 महीने से भी ज़्यादा समय तक हम यूज कर सकते हैं। इनकेस अगर इसके 2-4 कुछ पत्ते खराब हो जाए, बीच बीच में पीले हो जाए या फिर खराब हो जाए, तो उस पत्ते को निकाल के फेंक दीजिए और वापस बंद करके रख दीजिए बाकी सारे पत्तों को। एंड फ्रेंड, इनकेस अगर इस जार के अंदर मॉइस्चर थोड़ा बहुत क्रिएट हो भी जाए, टिश्यू पेपर थोड़ा गीला लगने लगे, तो आप समय समय पे उस टिश्यू पेपर को बदल भी सकते हैं ताकि हमारा कड़ी पत्ता और भी लंबे समय तक रहेगा। यानी कि लुक एट दिस फ्रेंड, मैंने ये जो पहले मैं यूज कर रही हूँ, ये जो करी लिप्स है, यू कैन सी हियर इट्स सो फ्रेश। तो मुझे यूज किए ऑलमोस्ट 20 दिन से भी ज़्यादा हो गए हैं। विदाउट फ्रीज में इसको बाहर किचन में ही रख के मैं यूज कर रही हूँ। विदाउट रेफ्रिजरेटर कोई चीज़ हमें लंबे समय तक फ्रेश रखना, इट्स अ वेरी टफ थिंग, बट वी डिड इट। सो फ्रेंड्स, ये टिप्स आपको कैसी लगी? अगर आपको ये टिप्स अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताएं और लाइक करें। अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें ये वीडियो। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे। टिल देन, सी यू, बाय बाय एंड वंस अगेन हैप्पी फ्रेंडशिप डे।